अस्सलाम वालेकुम जी। हमारे पास टोयोटा प्रियस 1.5 आई थी। किसी मैकेनिक ने इसका जो सेंसर जाली वो तेज़ाब से वॉश किया। आप जैसे कि देख सकते हैं इसका फ़िल्टर बिल्कुल टूट गया, अंदर से मेल्ट हो गया। इसके बॉडी के ऊपर भी एसिड के वाज़ेह निशान है। दोनों साइडों से फ़िल्टर टूट चुका था। अब इसमें हम जैपनीज़ कैटालिटिक कन्वर्टर इंस्टॉल करने लगे हैं। ये जो हमारा जैपनीज़ कैटालिटिक कन्वर्टर है उसका इनर फ़िल्टर है। आप देख सकते हैं जो कैट है बिल्कुल क्लियर है, उसके पोर्स बिल्कुल साफ़ हैं और किसी किस्म की ब्लॉकेज नहीं है। हम अपने कस्टमर्स को इसको P0420 की और 2 माह की रिटर्न वारंटी देंगे। अभी हम आपको इसका पुराना कैट फिर से दिखाते हैं। ये सेकंड रेयर कैट है। इसके अंदर भी जो उसका वो जो नमदा होता है वो भी अपनी जगह छोड़ चुका है तेज़ाब की वजह से। हमेशा इसलिए अपने कस्टमर्स को गाइड करते हैं अभी भी कभी भी अपना जो कैटालिटिक कन्वर्टर है तेज़ाब से वॉश ना करवाएं। इसकी बॉडी भी ये बाहर से आपके तेज़ाब के वाज़ेह निशान है। हमेशा क्लीनिंग के दौरान या तो किसी अच्छे ब्रांड का केमिकल यूज़ करें या मशीन के ज़रिए इसको कैट को साफ़ करवाया करें। बाकी मज़ीद मालूमात के लिए हमारे दिए गए नंबर रब्ता कर सकते हैं। हम लाहौर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद, मुल्तान, कराची में सब शहरों में हमारे पास इंस्टॉलेशन पॉइंट्स भी और क्लीनिंग की मशीन भी लगी।